Hello bachchon, let's read the question. The reflex action is. In this question, the key concept is reflex action. The key concept is reflex action. Now moving forward, basically reflex action जो होता है ये एक sudden और involuntary response होता है. It is a sudden involuntary response to the stimulus. To the स्टिम्युलस. बेसिकली इसकी हेल्प से क्या होता है, ये ऑर्गेनिज्म को हेल्प करता है टू क्विकली अडेप्ट टू एन एडवर्स सर्कमस्टेंस दैट कुड हैव द पोटेंशियल टू कॉज बॉडीली हार्म. यानी कि उस हार्म के अगेंस्ट बॉडी का क्या अडेप्टेशन होता है जिसे कहते हैं सडन अडेप्टेशन. तो उस चीज को हम उस अडेप्टेशन को हम कहते हैं रिफ्लेक्स एक्शन. जैसे कि हमने हैंड्स को पुल कर लिया इमीडिएटली, जैसे किसी हॉट पैन से टच हुआ हाथ और हमने इमीडिएटली अपना हाथ पीछे कर लिया. यानी एग्जाम्पल में हम ले सकते हैं पुलिंग ऑफ हैंड्स सडनली. ऑल्सो वी कैन से ब्लिंकिंग ऑफ आईलिड्स. कोई भी लाइट की इंटेंसिटी, बहुत हार्श लाइट हमारे ऊपर पड़ी और हमारी आईज जो है वो ब्लिंक कर गई, तो ये भी क्या है, एक तुरंत का जो सडन अडेप्टेशन होता है, ये भी एक रिफ्लेक्स एक्शन है. ऑल्सो स्नीजिंग एंड कफिंग इज अ सिंपल रिफ्लेक्स एक्शन. स्नीजिंग एंड कफिंग, दिस इज ऑल्सो अ रिफ्लेक्स एक्शन. एंड ऑल्सो स्वेलोइंग ऑफ फूड जो होता है, दिस इज ऑल्सो अ रिफ्लेक्स एक्शन. दिस इज ऑल्सो अ रिफ्लेक्स एक्शन, swallowing of food. दिस इज ऑल्सो अ रिफ्लेक्स एक्शन. अब क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है कि इनमें से रिफ्लेक्स एक्शन जो है वो कौन सा है. वी हैव टू टेल कि रिफ्लेक्स एक्शन इनमें से कौन सा होता है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल रिफ्लेक्स एक्शन है ब्लिंकिंग ऑफ आईलिड्स, यस. स्वेलोइंग ऑफ फूड बोलस, यस. स्नीजिंग एंड कफिंग, यस. सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी, that is all of the above. Hope you guys understand. Thank you.